सो हेलो एवरीवन, वेलकम टू द न्यू वीडियो। इस वीडियो में खैर मैं बात करने वाला हूँ, अगर आप सब लोगों ने भाई मुक्तेश्वर वाला ब्लॉग देखा होगा तो उस पर आपने डेफिनेटली देखा होगा कि यार इंजन से कुछ साउंड का इशू आ रहा था। तो उस चीज़ के बारे में ही मैं आप सब लोगों को बताऊंगा कि यार वो इशू था क्या एक्चुअल में और कैसे कैसे करके मैंने सॉल्व कर, मतलब काफ़ी सारे लोगों को यार इस चीज़ पर डाउट था कि यार ये साउंड नॉर्मल है। काफ़ी सारे लोग तो कह रहे थे कि भाई ये साउंड आता ही आता है। तो उस चीज़ के बारे में बताऊंगा कि भाई ये साउंड किस वजह से भी हो सकता है और अगर आप ठीक कराना चाहो तो क्या क्या चीज़ें ध्यान में रख के आप इसको ठीक करा सकते हो या ठीक कर सकते हो। दूसरी चीज़ यार, काफ़ी सारे लोगों को इस चीज़ के ऊपर भी डाउट था कि भाई जब उन्होंने बाइक ली और उनको एसेसरीज वगैरह मतलब कुछ भी फ्री नहीं मिली। तो मैंने जब बाइक ली थी भाई मेरे को कुछ कुछ एसेसरीज जो है वो फ्री मिली थी या कॉम्प्लीमेंट्री बोल सकते हो। तो वही बताऊंगा कि यार नई बाइक लेते वक्त आपको किस किस चीज़ का ध्यान रखना है ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें कॉम्प्लीमेंट्री या थोड़ा बहुत कुछ डिस्काउंट मिल जाए इजीली। तो इस वीडियो में खैर हम इन दो टॉपिक को कवर करेंगे यार। एंड आपको मैं एक और चीज़ दिखाता हूँ। तो रिसेंटली मैंने अपने हेलमेट के लिए दो वाइजर परचेज़ करे हैं, एक ट्रांसपेरेंट वाला और एक मरकरी वाला। ये दिखाने का रीज़न क्या है मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि ये जब मैंने ऑनलाइन देखे थे मेरे पास जो है वो वेगा बोल्ट वाला हेलमेट है। मैं आपको वो भी दिखाता हूँ एक सेकेंड। तो ये वाला हेलमेट है, ये वेगा बोल्ट वाला, ख़राब से ही हो गया लगभग। तो इसीलिए मैंने दो वाइजर इसके ऑर्डर करे, एक ट्रांसपेरेंट वाला क्योंकि मैं स्पेक्स वगैरह लगाता हूँ। तो भाई रात को ट्रांसपेरेंट लगा लिया और दिन में अपना मरकरी वाला लगा लिया कि धूप से थोड़ा प्रॉब्लम ना हो। तो यही चीज़। तो हाँ, मैं क्या बोल रहा था, तो ये चीज़ दिखाने का रीज़न ये है क्योंकि जब मैंने ये वाइज़र ऑनलाइन देखे थे तो मेरे को एक वाइज़र ट्रांसपेरेंट वाला वो लगभग 440 के अराउंड या 450 के अराउंड कुछ दिख रहा था। मेरे को एग्जैक्ट रेट याद नहीं है तो मैं लगा दूंगा साइड में। तो मैं वही कह रहा था 440 या 450 के अराउंड दिख रहा था मेरे को अमेज़ॉन पे। बट आपको पता है यार ये वाइज़र दोनों मैंने कितने के लिए हैं? तो ये वाइज़र दोनों मैंने लिए करोड़ बाग से और ये मेरे को पड़ा है ट्रांसपेरेंट वाला 215 और ये मेरे को पड़ा है 250 के अराउंड का। देख लो मतलब 500 रुपये के अंदर मेरे को दो वाइजर मिल गए सही में भाई। तो हेलमेट वगैरह का कुछ भी सामान लें तो करोल बाग वगैरह से ले लो, बहुत सस्ता मिल जाता है। तो चलो यार फटाफट से बाइक पे चलते हैं क्योंकि मैं ऐसे वीडियो बनाऊंगा तो थोड़ा खैर बोरिंग सा हो जाएगा आप सबके लिए भी। तो फटाफट बाइक पे चलते हैं और बात करते हैं आगे इस बारे में। तो यार इस टाइम चेन भी इतनी गंदी हो रही है ना, मतलब सही में। अभी पहले वीडियो शूट करके आते हैं, फिर इसके बाद भाई काफ़ी काम है, ये चेन भी मेरे को साफ़ करनी पड़ेगी। तो यार सही में बहुत ही ज़्यादा गंदी हो रही है, अच्छी खासी। अब देखो यार क्या धूप निकल गई है बढ़िया, और ये है कि अच्छी बात की गर्मी नहीं लग रही भाई, ये चीज़ सही है। तो देखो मैं पूरा सिनेरियो आपको बताता हूँ हुआ क्या था। तो मैं यहाँ से जब मुक्तेश्वर जा रहा था तो लगभग डिस्टेंस जो था वो 300 किलोमीटर के अराउंड था, 300 प्लस ही मान के चलो। हाँ 310 या 320 के करीब था। तो हुआ क्या था, मैंने यहाँ से फ्यूल अप तो पहली चीज़ कराई था, ठीक है। जैसे ही मैं 60-70 किलोमीटर चला उसके बाद मैंने फ्यूल अप कराया, वो भी नायरा के पेट्रोल पंप से कराया था फ्यूल अप। तो हुआ क्या, वहाँ से फ्यूल अप कराने के बाद जैसे ही मैं हल्का सा आगे चला, मतलब मान के चलो 20-30 किलोमीटर और चला होऊंगा लगातार, तब से ही ना यार मेरी बाइक पे ना आवाज़ आने लग गई थी इंजन क्रैंकी की। इंजन में से मतलब खटखट खट जैसे होते हैं ना, जैसे इस टाइम जैसे बाइक उठ रही है, पुरानी बाइकों में देखी हुई वैसे खड़खड़ की आवाज़ आती है, वैसी ही टाइप की यार। तो मतलब मैं काफ़ी टाइम से ना चल ही रहा था, मैं रुका नहीं था बीच में, एक बार रुकेंगे आगे तो हो सकता है ठीक हो जाए नॉइस। तो फिर मैं आगे रुका, आगे फिर मैं खाने पीने के लिए रुका था। उसके बाद जब फिर से मैं चला तो 50-60 किलोमीटर ऐसे मैं लगातार चल रहा हूँ, फिर से आने लग गई आवाज़ और फिर ये काफ़ी ज़्यादा आने लग गई थी। तो मैंने सोचा कि भाई एक बार दिखवा लेते हैं लोकल मैकेनिक को कि इशू क्या है मेन। तो लोकल मैकेनिक को दिखवाया तो उसने कहा कि भैया इंजन के अंदर ही कुछ इशू है। तो जिस मैकेनिक से मैंने दिखवाई थी भाई उन्हें बिल्कुल भी आइडिया नहीं था होंडा की इस बाइक का। तो उन्होंने भाई वही सजेस्ट करा कि भैया आप इन्हें या तो सर्विस सेंटर ले जाओ या तो शोरूम वगैरह में दिखवा लो एक बार, मतलब जो भी आसपास पड़े आपको जो ठीक लगे। उसके बाद फिर मैंने शोरूम वगैरह देखना चालू करा। तो मेरा रास्ता हल्द्वानी की तरफ से जा रहा था। तो हाँ मैं कह रहा था मेरा रास्ता खैर हल्द्वानी की तरफ से जा रहा था। वहाँ पे एक बिग विंग का शोरूम और प्लस सर्विस सेंटर जो होते हैं साथ में वो था। तो यार दिक्कत ये हुई ना, हल्द्वानी में था तो सही सर्विस सेंटर, बट ये कि वो उस दिन बंद था जिस दिन मैं जा ही रहा था। तो फिर मैंने सोचा कि यार चलो कोई नहीं, 50-60 किलोमीटर रुक रुक के चल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है ऐसी। और आगे चल के खैर मैंने यही चीज़ फॉलो करी, 50-60 किलोमीटर चला, फिर रुका, फिर चला, फिर रुका, 5-5 मिनट के लिए रुका, उसके बाद ठीक हो जा रहा था। फिर खैर वहाँ से जब मैं मुक्तेश्वर से आ रहा था तो मैं हल्द्वानी में रुका था। तो मैंने हल्द्वानी के सर्विस सेंटर में दिखाया था कि भैया इशू क्या है मेरे को ये बता दो एक बार, अगर हो सकेगा तो मैं उसी टाइम ठीक करा लूँगा। बट ये है कि मैं हल्द्वानी के करीब लगभग 6 बजे के करीब ही पहुँचा, 5:30-6 बजे के करीब। और भाई वो टाइम हो चुका था लगभग सर्विस सेंटर के बंद होने का, मतलब 15-20 मिनट का ही टाइम था। तो मैंने खैर साउंड रिकॉर्ड कर रखी थी उसकी, जो साउंड आ रहा था ना। तो उन्होंने देखा तो उन्होंने कहा भैया इसमें टेपेट का कुछ इशू है। तो मैंने कहा कि भैया ये तो अभी लिया भाई और 700-800 किलोमीटर चली है, पहली सर्विस भी करा लिया मैंने, टेपेट का इशू हो कैसे सकता है। तो उन्होंने कहा क्या पता सर्विस करते वक्त या ढंग से टाइट नहीं करो या कुछ हो जाता है, मतलब
कभी कभी हो जाता है, वंस इन अ ब्लू मून मान के चलो, हो जाता है कभी कभी। तो फिर मैंने वही पूछा कि भैया ये अब भी ठीक हो जाएगा तो बताओ मेरे को एक बार। तो उन्होंने कहा यार, तो उन्होंने वही बोला कि सर इस पर टाइम लगेगा, मतलब 1 से 1.5 घंटा तो कहीं नहीं करा। बाकी उन्होंने बोला कि आप इको मोड में चलाओ बढ़िया से 60-70 की स्पीड पे, 80 की स्पीड पे, और थोड़ा आराम से चलाओ, मतलब 50-60 किलोमीटर वही रुक के। तो मैंने वही सोचा भाई एक बार पहुंचते हैं दिल्ली, फिर उसके बाद ही दिखाते हैं। तो फिर बाकी कैच आता है, क्योंकि देखो पेट्रोल मैंने जाते हुए डलाया था तो लगभग ख़त्म ही हो गया था पेट्रोल, लगभग जितना अभी है 2 डंडी उतना ही था पेट्रोल। तो मैंने सोचा कि एक बार फिर से पेट्रोल डलाते हैं। तो मैंने इस बार जो था वो इंडियन ऑयल से डलाया था पेट्रोल, ठीक है। तो इंडियन ऑयल से डलाने के बाद अब पता नहीं भाई उसके बाद हुआ क्या, जो मैं साउंड की बात करूँ वो काफ़ी ज़्यादा कम हो गई थी, मतलब बीच बीच में थोड़ी बहुत आ रही थी, इतनी ज़्यादा नहीं आ रही थी। तो मेरे को एक टाइम को ना वहाँ पे डाउट हुआ कि यार ये पेट्रोल का इशू भी हो सकता है। और काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट पे सजेस्ट भी करा था भाई ये पेट्रोल का इशू होगा, क्योंकि डेंसिटी वगैरह लो होगी तो उसकी वजह से होगा। क्योंकि देखो मैं आपको टू बी वेरी ऑनेस्ट मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, मतलब हर किसी के साथ ही होता है। देखो कोई भी अगर ट्रैवल वगैरह कर रहा हो, ठीक है, तो उन्हें इतना डेंसिटी वगैरह पे ध्यान नहीं दिया। तो मैंने भी उस चीज़ को अवॉइड करा, वहाँ पे मैंने भी ध्यान नहीं दिया डेंसिटी वगैरह में। वहाँ पे मैंने नॉर्मली सोचा कि भाई पेट्रोल तो नॉर्मली होगा, खैर उसमें क्या ही दिक्कत होगी। पर वहाँ पे मेन गड़बड़ हो गई। वहाँ पे मेरे को देखना चाहिए नायरा वाले पेट्रोल पंप पे कि यार पेट्रोल कितनी डेंसिटी का था। तो वही चीज़ वहाँ पे मेरे को लग रहा है वहाँ पे उन्होंने थोड़ा ज़्यादा डेंसिटी का डाल दिया, लो ज़्यादा हो गया। वहाँ पे मेरे को लग रहा है कि उन्होंने सही डेंसिटी का फ्यूल नहीं डाला, जिसकी वजह से भाई इस पे इशू आ रहा था। क्योंकि जब मैंने इंडियन ऑयल से डलाया और वो मिक्सअप हो गया फ्यूल ना, जब अंदर मेरे को ना के बराबर ही आई साउंड। बट उसके बाद भी जब मैं दिल्ली पहुँचा तो मैंने एक बार सर्विस सेंटर पर दिखाई बाइक और टिपिट वगैरह टाइट करवा लिए। फिर जो उसके बाद मेरी जो नेक्स्ट राइड थी वो थी लैंसडाउन वाली, और वहाँ पे भाई मैंने प्रॉपर्ली टेस्ट करा इसे। टिपिट टाइट करने के बाद आ रहा है कि साउंड नहीं आ रहा। पर उस राइड में ना मेरे को जाते हुए ना मेरे को आते हुए एज सच इशू कुछ भी फेस नहीं हुआ। बाकी मैंने सर्विस सेंटर से ही पूछा था जहाँ पे मैंने टिपिट टाइट कराए थे, तो उन्होंने मेरे को बताया देखो या तो कभी कभी इंजन ऑयल जब लो हो जाता है ना, तो या तो तब आती है ऐसी साउंड, बट ये है कि मेन ये टिपिट की वजह से ही होता है। बट ये है कि मैंने एक ये चीज़ एक्सपीरियंस कर लिया, मैंने आप सबको भी बता दिया कि भाई अगली बार से फ्यूल वगैरह डलाना तो थोड़ा एक्टिव होकर डलाना, कि मतलब भाई थोड़ा डेंसिटी वगैरह देख लेना, इस चीज़ पर थोड़ा ध्यान दे लेना। मैं भी आगे से यही कर रहा हूँ भाई। तो ये थे भाई रीज़न इन सब के। और जिन लोगों की बाइक में मतलब ये बोल रहे हैं कि भाई लगातार आवाज़ आ रही है, तो भाई नहीं यार ये नॉर्मल साउंड नहीं है। तो अच्छे से बिग विंग के सर्विस सेंटर में दिखाना। अब क्या पता देखो सॉल्व हो जाए तो अच्छी बात है, नहीं होगा तो चल ही रही है बाइक, तो चल ही रही है देखो, जो कि सच बात है। बाकी यार बाइक में मिसिंग वगैरह ऐसा कोई एनी अदर इशू नहीं आया मेरे को, चलने में कंफर्टेबल बाइक एकदम मस्त क्रूज, ना हीटिंग प्रॉब्लम वगैरह कुछ भी नहीं। बस ये इंजन साउंड का इशू था जो कि टेप टाइट करके या पेट्रोल चेंज करके वो सॉल्व हो चुका है मेरा। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि भाई अगर आप बाइक लेने जा रहे हो, होंडा हाइनेस लेने जा रहे हो, कोई सी बाइक लेने जा रहे हो, तो मतलब ऐसे क्या चीज़ आप कर सकते हो अप्लाई कि जिसकी वजह से आपको एसेसरीज वगैरह थोड़ा बहुत डिस्काउंट मिलने के चांसेस ये बढ़ जाए। हाइनेस परचेज करी थी, तो इससे पहले थी मेरे पास R15। तो हुआ क्या था, मेरे को वो एक्सचेंज में निकाल के ये बाइक लेनी थी। बाकी अगर आप दिल्ली से हो या नोएडा से हो तो आपको पता होगा कि दिल्ली और नोएडा बहुत सारे बिग विंग के शोरूम आपको मिल जाएंगे। तो वही चीज़, पहले मैं नोएडा वाले शोरूम में गया था, तो उन्होंने मेरे को बताया कि सर आपके बाइक की वैल्यू इतनी लग पाएंगी और आपको जो एसेसरीज़ वगैरह है वो तो नहीं मिल पाएंगी। देखो एसेसरीज़ के नाम पे उन्होंने कहा था कि आपको सिर्फ मिरर्स वगैरह मिलेंगे, बाकी आपको कुछ नहीं मिलेगा। मतलब वो यार शोरूम वाले मेरे को लेग गार्ड भी देने के लिए राज़ी नहीं थे। उन्होंने मेरे को कहा कि आपकी बाइक की वैल्यू हम इतनी लगा देंगे और आपको सिर्फ एसेसरीज़ के नाम में मिरर देंगे और कुछ नहीं दे पाएंगे सर हम। तब मैं फिर उसके बाद गया दूसरे शोरूम में जो कि दिल्ली में पड़ता है। तो वहाँ पर मैंने पता करा तो वो भी मेरे को लगभग बाइक की उन्होंने वैल्यू मतलब मेरी 2-3 हज़ार रुपये एक्स्ट्रा बताई थी। तो वहाँ पर ना खैर मैंने एक तरीके से बात घुमाई। तो मैंने कहा कि मैं एक और शोरूम में गया था, मैं नोएडा के शोरूम में गया था एक और, तो उन्होंने मेरे को बाइक की वैल्यू ज़्यादा बताई है। मैं आपके यहाँ से क्यों लूँ बाइक, मेरे को क्या बेनिफिट मिलेगा आपके यहाँ से बाइक लेने पे। जो दिल्ली वाले शोरूम में थे बंदे, उन्होंने मेरे को कहा कि सर हम आपकी बाइक की वैल्यू देखो इतनी दे पाएंगे, बाकी हम आपको एक चीज़ और दे सकते हैं, मतलब एसेसरीज़ वगैरह कुछ कॉम्प्लीमेंट्री दे सकते हैं। तो मैंने उनसे पूछा क्या दे सकते हो आप मेरे को कॉम्प्लीमेंट्री। उन्होंने कहा मिरर्स वगैरह देखो आपको मिलेंगे, हम आपको एक लेग गार्ड दे देंगे, सीट कवर दे देंगे और साइड का जो सैडल बैग का वो होता है ना, स्टैंड सा होता है साइड में पीछे, वो दे देंगे। तो मैंने कहा ठीक है भाई। बाकी फिर मैंने नोएडा वाले शोरूम में बात करी, तो वहाँ पे कॉल करके मैंने बात करी, सर ऐसा ऐसा है, मैं दिल्ली वाले शोरूम में आया था बिग विंग के, तो इन्होंने मेरे को ये चीज़ ऑफ़र करी है, तो आप ये बताओ कि आप मेरे को क्या चीज़ एक्स्ट्रा ऑफ़र कर सकते हो कि मैं आपके यहाँ से बाइक लूँ। तो उन्होंने कहा कि सर आप आ जाओ, हम आपकी बाइक की डिलीवरी जो है कि वो आज ही करा देंगे। हम एसेसरीज़ के लिए जो भी उन्होंने एसेसरीज़ बोली है वो हम आपको वो सब भी दे देंगे और आपकी बाइक की वैल्यू एक बार फिर से रिवाइज़ करा देते हैं। तो 4-5 हज़ार रुपये उन्होंने मेरे को फिर एक्स्ट्रा बताई। इसके बाद अगेन मैंने दिल्ली वाले शोरूम में बात करी, क्योंकि मैं दिल्ली वाले शोरूम में था, तो उन्होंने मेरे को बताया, उन्होंने मेरी बाइक की वैल्यू फिर से रिवाइज़ करा के लगभग उन्हीं के बराबर बताई, जो दोनों ने सेम ही बता दी फिर मेरे को
कि सर इससे ऊपर नहीं हो पाएगी। बाकी हम आपको एसेसरीज़ वगैरह जो हमने बोली थी वो भी दे देंगे। पहले तो मेरा प्लान था दिल्ली वाले से ही बाइक लूँ, बट ये है कि मेरे को उसी दिन डिलीवरी नहीं मिलती थी, मेरे को 1 हफ्ते बाद मिलती थी। तो यहाँ पे इस वजह से मैंने दिल्ली वाले शोरूम से बाइक नहीं ली। फिर मैं गया नोएडा, तो उन्होंने कहा हम आपको सेम डे डिलीवरी वगैरह करा देंगे, कोई ऐसा इशू नहीं है। तो उन्होंने मेरे को खैर फिर सेम डे डिलीवरी कराई एंड मेरे को लेग गार्ड दिए क्रोम वाले। पहले वो ब्लैक वाले दे रहे थे, फिर मैंने बात करी तो उन्होंने क्रोम वाले दिए फिर मेरे को, क्योंकि भाई पूरी बॉडी हाईनेस की आपको पता है क्रोम ज़्यादा है हाईनेस में, ब्लैक अच्छे नहीं लगते। तो मैंने कहा भाई क्रोम वाले तो दो कम से कम। उन्होंने मेरे को क्रोम का दिया, ये सीट कवर दिए, फिर उसके बाद सैडल का स्टैंड जो होता है वो भी दिया। तो देख रहे हो मतलब सही में, और बाइक की वैल्यू भी बढ़ा के दी वो पुरानी वाली इस तरीके से। तो देख रहे हो भाई, पहले वो सिर्फ एक मिरर देने को तैयार थे। थोड़ा बहुत ना देखो करना पड़ेगा ये चीज़, ऐसा तो होगा नहीं कि उनके हाथ में नहीं होगा, उनके हाथ में होती है चीज़ें, बट ये है कि काफ़ी सारे लोगों को नहीं पता होती। अब उन्होंने बोले कि हाँ आपको मिरर देंगे, तो कई सारे लोग एग्री कर जाते। तो कभी भी ये चीज़ याद रखना कि शोरूम वाले भाई कॉम्प्लीमेंट्री जो एसेसरीज़ वगैरह होते हैं वो बताएंगे नहीं पहले। तो इस तरीके से भाई आप एसेसरीज़ वगैरह ले सकते हो एक्स्ट्रा और अपनी बाइक के लिए। तो आई होप यार आपके डाउट्स वगैरह क्लियर हो गए होंगे इन दो चीज़ को लेके। बाकी अगर आपको अभी भी कुछ भी डाउट है तो यार कमेंट कर देना, मैं वहाँ पे आपका डेफिनेटली रिप्लाई कर दूँगा उस चीज़ को लेके। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो यार वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन भी ज़रूर दबा देना, ताकि कोई भी वीडियो मैं अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए तुरंत से। बाकी इस वीडियो के लिए इतना ही, आप सबसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू एंड एंजॉय।